Hello guys, welcome back to my channel once again. Today we are going to talk about one more important topic, one more important thing जो बेसिकली बच्चों के लिए बहुत अच्छी है और बड़ों के लिए भी, लेकिन बच्चों के लिए अभी हम सिर्फ बच्चों की ही स्पेशली बात करेंगे कि बच्चों के लिए वो कैसे अच्छी है और क्या है। विंटर्स हो या समर्स हो, वी नो दैट कि जो जब भी सीज़न चेंज होता है तो हमें पता है कि कितनी जल्दी कफ कोल्ड या कोई भी प्रॉब्लम होती है जो फटाफट से कैच करती है, स्पेशली बच्चों को। तो बच्चों को ही हम अपने बच्चों को प्रोटेक्ट कैसे करें इन सब चीज़ों से, स्पेशली फॉर दैट। तो एक जो चीज़ है, हम स्पेशली कोशिश करते हैं कि हम होम रेमेडीज़ ही दें बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा, इंस्टेड ऑफ कि अब दवाइयों पे जाए। दवाई ऑफकोर्स हमें देनी पड़ती है जब हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है बच्चों के लिए, लेकिन उससे पहले हम हमेशा होम रेमेडीज़ करना चाहते हैं और करना भी चाहिए। जो घर पे अवेलेबल हो चीज़ जो बच्चों को हम दे सके, जिससे बच्चों को फ़ायदा हो सके, दैट इज़ वेरी मच गुड। सो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे नटमेग की, जिसे हिंदी में जायफल या जैफल भी बोलते हैं। आपने बहुत जगह पे नाम सुना होगा, यूज़ भी किया होगा। इसको एज अ स्पाइस भी यूज़ करते हैं हम अपने किचन में, एंड आपको बहुत सारी होम रेमेडीज़ में, बहुत सारे चीज़ों में इंक्लूड भी कर सकते हो आप, और करते भी हैं घर में बहुत। सो लेट्स टॉक अबाउट द नटमेग और द जायफल। जायफल एक स्पाइस ही है बेसिकली, जिसको हम थोड़ा सा वार्म है, हॉट उसका हॉट बिहेवियर है बेसिकली जायफल का, जिसको आप बहुत सारी जगहों पे यूज़ कर सकते हो। स्पेशली बच्चों के लिए जब हम यूज़ करते हैं तो बच्चों को जायफल बहुत ही अच्छा है हमारी हेल्थ के लिए, क्योंकि वो हमारी हेल्थ में बहुत सारे इम्प्रूवमेंट लेकर आता है, हमें हेल्थ बेनिफिट्स बहुत सारे देता है। जैसे कि उसमें सबसे पहले उसमें क्वालिटी होती है इम्यूनिटी बूस्ट करने की। तो जायफल एक बहुत ही गुड स्पाइस है जिससे आप बच्चे की इम्यूनिटी बूस्ट कर सकते हैं अगर आप उसको रेगुलर इंटरवल्स पे देते हैं। और उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि बच्चों को जब कफ एंड कोल्ड हो जाता है, उनका थ्रोट पूरा चोक्ड हो जाता है, उनको प्रॉब्लम होती है, तो जायफल गर्म है, इसलिए उनको हम कफ एंड कोल्ड की रेमेडी के लिए भी दे सकते हैं बच्चों को। कफ एंड कोल्ड के लिए जायफल बहुत ही अच्छा है। आप घर में मेडिसिन जो भी उनको देते हैं दैट इज़ डिफरेंट थिंग, लेकिन अगर आप जायफल उनकी डाइट में या किसी भी फॉर्म में इंक्लूड कर सकते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगी आप कैसे कैसे जायफल दे सकते हैं बच्चों को, तो वो बहुत ही बेनिफिशियल है बच्चों के लिए। तो पहले मैं आपको जायफल दिखा देती हूँ जायफल है कैसा। तो आपने देखा ही होगा आप सबने, मेरे पास से अभी एक जायफल का पीस बचा हुआ था, तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ। आई होप आप, तो ये इस तरह का स्पाइस है एक जायफल। हार्ड होता है इसका शेल, ये हार्ड ही है बेसिकली। आप इसको ग्राइंड कर सकते हैं और इसको मिक्सी में पीसने के लिए पहले आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है। इसको आप छोटे छोटे टुकड़ों में करेंगे तभी ये मिक्सी में ग्राइंड होगा, क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं बच्चों को देने के लिए, और इसका पाउडर फॉर्म यूज़ कर सकते हैं, इसकी पेस्ट फॉर्म यूज़ कर सकते हैं, और बहुत सारे कोर्स भी, अगर आपके बच्चे बड़े हैं, अगर वो कोर्स इसको इनटेक कर सकते हैं तो आप कोर्स पाउडर बना के भी इसका यूज़ कर सकते हैं। बट आई वुड प्रेफर कि या तो आप इसको सिलबट्टे पे या किसी भी ऐसे कोर्स चीज़ पे आप इसको घिस लीजिए अच्छे से, थोड़े से पानी के साथ इसको आप थोड़ा सा घिस लीजिए, और जो उसका पेस्ट निकलेगा वो आप चम्मच से बच्चों को चटा दीजिए अगर आपके बच्चे बहुत छोटे हैं तो, या फिर आप बच्चों को किसी खाने में भी इंक्लूड करके दे सकते हैं। तो ये तो आप इनका पेस्ट बना सकते हैं, या आप इसको नहीं तो जो बाहर से आप इसको ग्राइंड भी करा सकते हैं। और एक पाउडर फॉर्म इसका रेडीमेड भी अवेलेबल होता है, आप वो भी ले सकते हैं। मेरे पास वो है अभी, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आपको दिख रहा होगा, नटमेग पाउडर इसमें मेंशन है और इसकी पिक्चर भी बनी हुई है। तो ये है स्नैपविन का, ये बहुत ही अच्छा है। ये मैंने परचेज़ किया था अपने बेबी के लिए विंटर्स में, तो जब विंटर स्टार्ट हुए थे बेसिकली। सो इसमें इसका इंग्रेडिएंट, इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू भी दी हुई है, एनर्जी, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट, और पर सर्विंग के हिसाब से। तो ये नटमेग पाउडर है, दिस इज़ ईजी टू ओपन। आप यहाँ से, ये पाउडर ही है तो आप इसको इजीली किसी भी चीज़ में डाल सकते हैं, बच्चे के खाने में डाल सकते हैं, जो भी आप उनको डिश बना के दे रहे हैं उसमें डाल सकते हैं, आप उनके मिल्क में डाल सकते हैं पाउडर, क्योंकि वो इजीली घुल जाएगा, तो आप बच्चे को दे सकते हैं। इसको भी आप थोड़ा सा पानी मिक्स करके या शहद मिक्स करके भी आप बच्चे को ये पाउडर चटा सकते हैं, थोड़ा सा, हाफ अ टीस्पून या उससे भी लेसर बहुत है बच्चों के लिए। अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो आप उसको 1/4 से कम टीस्पून, मतलब आप 1/8 या 1/16 टीस्पून भी दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है एक्सक्यूज़ मी, तो आप उसको हाफ अ टीस्पून भी दे सकते हैं।
तो इसके आप इसको आप बहुत तरीके से दे सकते हैं बच्चों को, नटमेग पाउडर को या इधर पेस्ट या पाउडर एज यू लाइक। तो ये आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। आज मैंने पहले ही बोला कि ये हॉट बिहेवियर का होता है, तो आप अगर गर्मियों में दे रहे हैं तो आप वीकली वंस ही देंगे, उससे ज़्यादा नहीं देंगे, और थोड़ी सी क्वांटिटी में देंगे। अगर आप विंटर्स में दे रहे हैं तो आप 1 टाइम अ डे, एक दिन में एक बार भी दे सकते हैं अपने बच्चे को, ये हार्म नहीं करेगा। बट गर्मी में आप कम ही दीजिए, पर आप दे सकते हैं गर्मी में भी, क्योंकि इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। आप जब रेगुलर देंगे तो आप खुद ही नोटिस करेंगे आपके बच्चे की इम्यूनिटी बूस्टअप होगी। तो कफ एंड कोल्ड जैसी जो प्रॉब्लम होती है, छोटी छोटी एलर्जीज होती हैं जो बच्चों को वेदर या सीजन चेंज होने से कैच करती हैं जल्दी से, तो उनसे आप थोड़ा सा बच्चे को बचा सकते हैं। तो ये आप कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए। ओके, नाउ टॉक अबाउट कि बच्चे को आप कैसे कैसे देंगे। वंस लाइक सबसे पहले तो आप बच्चे को ऐसे ही पेस्ट बना सकते हैं इसका, जैसे नटमेग का मैंने आपको पूरा दिखाया है होलसम। ये आप रगड़ लीजिए सिलबट्टे में थोड़े से पानी के साथ, वो आप बच्चे को चटा दीजिए चम्मच से या हाथ से भी चटा सकते हैं। और अदरवाइज जैसे आपको पाउडर अवेलेबल है तो आप इसको पानी में थोड़ा सा मिक्स करके जस्ट लाइक पेस्ट बन जाए, वो भी आप बच्चे को चटा सकते हैं। और नहीं तो आप शहद डाल के भी नटमेग को बच्चे को चटा सकते हैं। लेकिन आप ये ध्यान रखिए कि ये आप 8 मंथ से ऊपर के बच्चे को ही देंगे, कोशिश करिए 9 मंथ से ऊपर ही, उससे बिलो बच्चे को तो नहीं देना है नटमेग, क्योंकि ये ज़्यादा हॉट होता है। उसके बाद आप सेकंड कैसे दे सकते हैं, फर्स्ट आप उसका पेस्ट दे सकते हैं बच्चे को, सेकंड आप उसके किसी खाने में डाल सकते हैं, लाइक दूध में डाल सकते हैं। जब बच्चे का दूध बॉईल करते हैं तो उसमें थोड़ा सा 1/4 टीस्पून या ½ टीस्पून आप बच्चे की उसमें ऐड कर दीजिए। 1/4 वैसे प्रेफरेबल है, 1/4 इज़ गुड इनफ। अगर आपका बच्चा 2 to 3 ईयर्स का तो ½ टीस्पून या 1/4 टीस्पून इनफ है बच्चे के लिए। तो वो आप अपने बच्चे के, जैसे आप सपोज आप फॉर एग्जांपल आप ½ लीटर बच्चे का दूध बॉईल कर रहे हैं, तो आप उसमें 1/4 टीस्पून नटमेग पाउडर डाल दीजिए बॉयल होने के साथ ही, और उसको बिल्कुल लो फ्लेम पे बॉईल कर लीजिए। और ये आप जब दूध बॉयल हो जाएगा आप उसको छान लीजिए और वो अपने बच्चे को आप दे सकते हैं वार्म। तो सेकेंड वे इज़ दिस। अनदर वे इज़ जैसे आप बच्चे का कोई फूड बना रहे हैं, स्पेशली जैसे कोई भी फूड आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो जब आप मसाले डालते हैं, जब वो मसाले पूरे पक जाते हैं, उसके बाद आप 1/4 टीस्पून या 1/8 टीस्पून नटमेग पाउडर की अपने बच्चे के फूड में डाल सकते हैं। उसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, इसलिए जब आपके सारे मसाले पक जाएंगे आप लास्ट में ही इसको डालेंगे और हिला के आप बस फूड अपना प्रिपेयर कीजिए बच्चे का, उसको आप दे सकते हैं ऐसे। और इसको रॉ तो आप दे ही सकते हैं पाउडर फॉर्म में जैसे भी, या आप डायरेक्टली भी बच्चे को दे सकते हैं। कुछ बच्चे डायरेक्टली नहीं लेते हैं नटमेग, इसीलिए मैं आपको अदर वेज बता रही हूँ कि आप कैसे बच्चों के फूड में मिक्स करके बच्चों को ये पाउडर नटमेग, उसकी क्वालिटीज़, उसका जो बेनिफिट्स हैं वो आप बच्चे की बॉडी में दे सकते हैं। थर्ड है जब आपका बच्चा सपोज अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा ठंड लग गई है, कफ एंड कोल्ड हो गया, उसकी चेस्ट कंजेस्टेड है, तब भी आप ये भी कर सकते हैं होम रेमेडी कि रात में जब बच्चा आपका सोने जा रहा है या आपका बच्चा सो रहा है, तब उसमें आप नटमेग का पाउडर लीजिए, थोड़ा सा वाटर में अच्छे से मिक्स कर लीजिए उसको, और उसकी पेस्ट को धीरे धीरे यहाँ लगा दीजिए। नोज़ पे प्लीज़ नहीं लगाइएगा, यहाँ लगा दीजिए आप चेस्ट पे, थोड़ा सा बहुत लाइट आप वाटर मिक्स करके लगाएंगे, क्योंकि उसकी हीटनेस आपके बच्चे की बॉडी में जाएगी, लेकिन उसकी जलन नहीं होनी चाहिए। तो आप बहुत ही लाइट सा उसको लगा सकते हैं यहाँ पर, बस यहीं पर, और कहीं नहीं लगाएंगे इसे, और नोज़ के पास तो बिल्कुल ही नहीं लगाएंगे। तो आप ये भी कर सकते हैं, पर इसको लगाने के लिए आप प्लीज़ कॉशियस रहिए। नेक्स्ट आप ये भी कर सकते हैं, जब आप नटमेग का पाउडर बच्चे को दे रहे हैं, सपोज़ आपने फूड पका लिया है, आप पकाने के टाइम पे नहीं देना चाहते कि आपको ये लगे कि वो पक रहा है नहीं पक रहा वॉटेवर, तो आप उस चीज़ से बचने के लिए जब बच्चे का फूड आप प्रिपेयर कर लेते हैं, सपोज़ आपने खिचड़ी बनाई है बच्चे के लिए, तो खिचड़ी के ऊपर आप थोड़ा सा वो कर दीजिए, स्प्रिंकल कर दीजिए थोड़ा सा, बिल्कुल 1/8 टीस्पून या 1/4, जैसा आप जितना क्वांटिटी बेसिकली बच्चे को दे रहे हैं, तो 1/8 टीस्पून बच्चे की क्वांटिटी से बच्चे की खिचड़ी के ऊपर आपने ये स्प्रिंकल कर दिया, और उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए स्पून से, और वो बच्चे को दे दीजिए, खिला दीजिए उसको, तो वो भी उसकी हीटनेस उसको मिल जाएगी, उससे भी उसको रेस्ट अच्छा लगेगा। तो आप बहुत सारे वेज कर सकते हैं, आप जो भी फूड बच्चे के लिए बनाते हैं आप ये कोशिश कीजिए आप उनमें डाल सकते हैं, लेकिन आप किसी मीठे फूड में इसको नहीं डालिए नटमेग को, अनलेस एंड अनटिल कि आपको उसका प्रोसीजर पता हो। इसलिए आई वुड से कि आप सॉल्टी फूड्स में डाल सकते हैं, उसके मिल्क में डाल सकते हैं। एंड जब आप उसके लिए कुछ हॉट चीज़ें बना रहे हैं, सपोज़ आप सूप बना रहे हैं, हॉट सूप्स बना रहे हैं कोई किसी भी तरह के, जैसे आपके बच्चे को पसंद हो या जो वो ले सकता है, तो आप उसमें भी छोटा सा 1 पिंच 1/8
से भी थोड़ा सा कम, तो वो भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं। तो बहुत सारे वेज हैं जिनसे आप नटमेग पाउडर बच्चे को दे सकते हैं। नटमेग का पाउडर आपके बच्चे के हेल्थ बेनिफिट के लिए बहुत अच्छा है, आप भी इसे इनटेक कर सकते हैं क्योंकि ये सबके लिए बेनिफिशियल है, इसके बेनिफिट्स बहुत हैं। कफ एंड कोल्ड तो मैंने आपको कॉमनली बताया, इम्यूनिटी बूस्ट बहुत अच्छा करता है बच्चे को। अगर आप सपोज़ आपका बच्चा 1+ है तो उससे आप उसको देना शुरू करेंगे तो आपके बच्चे को रेगुलर देते रहिए आप उसको, तो वो बच्चे को डेफिनेटली इम्प्रूव करेगा हेल्थ में उसकी इम्यूनिटी में, उसके मतलब जो जल्दी एलर्जीज बच्चे को कैच करती है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा एलर्जिक प्रोन होते हैं, जल्दी से उनको कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो उनसे आप बच्चों को बचा सकते हैं। तो एज बीइंग अ मदर इट्स अ वेरी गुड थिंग कि आप अपने बच्चे की डाइट में नटमेग का पाउडर इंक्लूड कर लीजिए। समर्स हैं तो प्लीज़ आप वीकली में सिर्फ एक देंगे, वो भी थोड़ा सा, और अगर विंटर्स है तो पर डे भी आप दे सकते हैं, लेकिन बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये गर्म है तो आप बच्चे को एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं दे देंगे, नहीं तो उसके स्टमक में, उसके थ्रोट में जलन हो सकती है। तो आप इसके बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं, आप अपने बच्चे को रेगुलर दे सकते हैं, बट आपको यह सीजन का ध्यान रखना है। और सपोज जैसे विंटर्स रेनी सीज़न आता है तब भी जैसे बारिश में बच्चों को ठंड पकड़ लेती है या फिर थोड़ा सा चेंज आता है बच्चों की कंडीशन में, तब भी आप थोड़ा सा ये बच्चे को रात को सोने से पहले चटा सकते हैं। और इसका बेनिफिट दूध के साथ तो बहुत ही ज़्यादा होते हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं। जैसे आपका बच्चा रात को सोने जा रहा है, जब वो लास्ट दूध पीता है उससे पहले आप अपने बच्चे को थोड़ा सा ये चटा दीजिए नटमेग का पाउडर, और उसके ऊपर उन बच्चों को, चाहे वो बॉटल से पीते हैं चाहे वो ग्लास से पीते हैं, वो उनको आप दूध पिला सकते हैं। और उसके बाद वो सो जाए तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है बच्चे की बॉडी में। तो आप बहुत सारे वेज हैं, जैसे आप प्रेफर करें, जैसे आपको सूटेबल हो, जैसे आप कर सकें, आप बच्चे को नटमेग उसकी डाइट में थोड़ा सा ज़रूर इंक्लूड करें। अगेन मैं फिर से बोल रही हूँ, समर में बहुत कम, वीक में सिर्फ एक बार, और वो भी थोड़ी सी क्वांटिटी में, और विंटर्स में आप थोड़ा सा एवरी डे भी दे सकते हैं, ऑल्टरनेट डे भी दे सकते हैं, तो ये आप कर सकते हैं। मैं अपने बच्चे के लिए ज़रूर करती हूँ ये, अभी भी मैं अपने बच्चे के जब मैं दूध बॉयल करती हूँ उसके मैं दूध में थोड़ा सा 1/4 टीस्पून ज़रूर डालती हूँ नटमेग पाउडर, और उसको अच्छे से बॉयल होने देती हूँ सिम सेक पे, ताकि इसका पूरा एसेंस दूध में चला जाएगा। उसके बाद मैं छान के रख लेती हूँ वो दूध उसको पिलाने के लिए। तो मैं बहुत सारी और चीज़ों में भी डालती हूँ। मैं कुछ रेसिपीज़ भी शेयर कर दूँगी जिसमें मैं नटमेग पाउडर का यूज़ करती हूँ अपने बच्चे के लिए, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पे। और प्लीज़ अपने बच्चे की डाइट में यूज़ कीजिए, आप खुद ही फ़र्क देखेंगे अपने बच्चे की इम्यूनिटी में। इट्स अ वेरी गुड थिंग टू ऐड, और बहुत ईजीली अवेलेबल भी है, सिंपल है, कोई केमिकल बेस्ड नहीं है, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इट्स अ वेरी गुड स्पाइस। तो ये आप बच्चे की डाइट में इंक्लूड किए, आप अपनी डाइट में भी इंक्लूड कर सकते हैं। जब आपको कभी कफ एंड कोल्ड हो तो आप 1/2 टीस्पून आप भी ले सकते हैं ऐसे। तो दिस वॉज ऑल अबाउट नटमेग। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया हो, आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगा हो। प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ hit the like button and do subscribe my channel and share with your friends and families। ये जहाँ तक आप इस चैनल को ये इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकें, दैट इज़ गुड, कि आपके भी काम आए और आपके फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को भी ये काम आए, स्पेशली जिनके बच्चे हैं। ऑफ कोर्स सबके बच्चे होते हैं, लेकिन जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा ये। सो प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय।